भाई यार क्या सुन। भाई भाई लगा रखा है ये, हैं? लेके क्यों नहीं गया मुझे घुमाने, हैं? मैं लेके जाने वाला था, मम्मी ने रोक लिया मेरी। यार तू समझने की कोशिश तो कर यार, मैं तुझसे झूठ बोलूंगा क्या यार। ले चिप्स खा ले, बस इतने से खा ले यार भाई यार। ले दे, 2 खा ले। थोड़े थोड़े से निकाल रहा है बस। ले थोड़े और ज्यादा ले ले भाई यार, मुझ पे नाराज मत हो यार प्लीज यार। और अरे पूरी थैली ले ले यार मेरे भाई यार। तू मेरे लाड़का है यार। झूठ बोलता है तू। मैं झूठ नहीं बोलता मेरे भाई, तू समझने की कोशिश तो कर मेरे लाल। कान फट जाएंगे अब मेरे, चुप हो जा बेसुरे। कल सुबह है ना अपन पक्के में चलेंगे, मतलब वो बड़े वाला पार्क दिखाए थे ना, उसके अंदर चलेंगे। बहुत सारे लोग कुत्ते कुत्तियां लेके आते हैं, देख ले तू भी, तू जुगाड़ लग जाएगा तेरा। ये बात भी झूठी लग रही मुझे तो तेरी। सच में चलेंगे भाई, सच में।